अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। ये हमारी हायर की 120-35 है। ये सबसे बड़ा साइज़ है 12 kg का। और ये देख लें सारी चीज़ें, ये नया मॉडल है, लेटेस्ट मॉडल। ये जो है, ये कचरा वगैरह जो आता है वो आप इसको निकाल के आराम से साफ़ करके लगा सकते हैं। और जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और उसके अंदर जो पानी निकलने के जो वो है वो भी ज़्यादा है, ताकि आसानी से और फटाफट जो है आपका पानी बाहर निकल जाता है, ख़त्म हो जाता है। और 10 में 20 मिनट का टाइमर होता है इसका। वाटर इनलेट